अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं समीउल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अजवा गोट फार्म पेशावर। सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लिम तस्लीमन कसीरन कसीरा। हदीस शरीफ का मफ़हूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि हसद सिर्फ दो बातों में जायज़ है। एक तो उस शख्स के बारे में जिसको अल्लाह ने दौलत दी हो और वो इस दौलत को राय हक में खर्च करने की भी कुदरत रखता हो। एक उस शख्स के बारे में जिसको अल्लाह ने हिकमत की दौलत से नवाजा हो और वो इसके ज़रिए से फ़ैसला करता हो और लोगों को इसकी हिकमत की तालीम देता हो। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो जानवरों को नज़ला, ज़ुकाम और खांसी और इसका इलाज के बारे में है। तो इसका पहला जो इलाज है सलाइन एलेक्जरी, एक माजून सा होता है। ये आपको इजीली इंशाल्लाह मिल जाएगा एनिमल स्टोर्स वगैरह में। तो आप ये ले लें, ये एक माजून टाइप होता है। इसको गुड़ के साथ दे दें और या रोटी में मिक्स करके, जिस तरह आपको इजी हो उस तरह दे दें। आमला बकरी को ये थोड़ी मिकदार में देना है। दूसरा जो घरेलू टोटका है, नुस्खा है, वो है मुलट्ठी, गुड़, गंदम का आटा और कुकिंग ऑयल है। ये इसकी जो इस्तेमाल का तरीका है वो मुलट्ठी 50 ग्राम ले लें, गुड़ आप 100 ग्राम ले लें, गंदम का आटा 100 ग्राम ले लें और ऑयल हस्बे ज़रूरत ले लें। ऑयल को गर्म करके इसमें आटा डाल दें और थोड़ा सा इसको भून लें और फिर मुलट्ठी और गुड़ डाल दें। इसके बाद थोड़ा सा इनको मिक्स करें तो ये एक हलवा टाइप सा बन जाएगा। और रात को बंद करते वक्त शेड में इसको हल्का सा गर्म करके जानवरों को दे दें। याद रखें, ये बड़े जानवरों की मैंने खुराक आपको बताई है और बकरियों को अगर आप दें तो ये तकरीबन 5% कम कर दें, 5% इसको कम कर दें। तीसरा जो है वो है धूनी देना है। रात के टाइम जब शाम को आप शेड में बंद करें बकरियों को तो इन 3 चीज़ों की धुनी दे दें, अजवाइन, गूगल, हरमल। ये आपको पंसारी की दुकान से इजीली मिल जाएगा इंशाल्लाह। तो अजवाइन, गूगल और हरमल ले लें और तीनों को बराबर मिकदार में लेना है। अगर 1 चम्मच हरमल ले रहे हैं तो 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच गूगल और 1 हरमल, तीनों को मिक्स कर लें और फिर आग के अंगारे बना लें। कोले हों, उसमें आग ना हो, तो अंगारों में ये तीनों चीज़ें डाल दें, फेंक दें उनको और उसकी 15 मिनट तक धुनी दें ताकि वो पूरे शेड में धुआं फैल जाए और उसमें बकरियों को बंद रखें। इंशाल्लाह इसके बाद बकरियों को आपने खोलना नहीं है, शेड में मुकम्मल 15-20 मिनट तक बंद रखें। तो इंशाल्लाह इससे ये मसला हल हो जाएगा। उम्मीद है कि आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। वीडियो को एंड करते हैं इस दुआ के साथ, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आपकी तमाम शरई हाजात को कबूल फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।